ओम नमः शिवाय मित्रों। आज भी हम पहुंच चुके हैं सोनप्रयाग। और ये सोनप्रयाग नदी के किनारे का दृश्य आप देख रहे हैं। और हम रात्रि विश्राम की व्यवस्था करने में लगे हैं सभी लोग यहाँ पे। ये एक टेंट तैयार हो चुका है, दूसरा तैयार किया जा रहा है। लगे हैं रिंकू और सोनू और पांडे जी, और साथ में हमारा साथ दे रहे हैं, देखते हुए ऑब्जर्व कर रहे हैं श्री मेहता जी, महेंद्र मेहता। मेहता जी कैसे हैं आप? कैसा महसूस कर रहे हैं? ठीक है। घर की याद तो नहीं आ रही है? रात को यही रहना है, देख लो। ठीक है, रह लेंगे। भूत पिचास मसान कोई डर। मेहता जी कह रहे हैं साथ लूँगा। और मित्रों, यही वो नदी है जब 2012 में आपदा आई थी केदारनाथ में, तो अपना विकराल रूप लेके यही नदी आप देख सकते हैं सोनप्रयाग की। तब कैसा मंजर रहा होगा यहाँ पे। पर चलिए कोई नहीं, जो बीत गया सो बीत गया। आज हम अपने रात्रि निवास के लिए यहाँ पे व्यवस्था करने में लगे हैं। उम्मीद है कि जल्द ही हो जाएगा। और यहाँ बूंदाबांदी भी हो रही है, देख सकते हैं आप। ये पूरा फर्श भीगा हुआ है और यकीनन मौसम भी बहुत ठंडा है। ये दूसरा टेंट भी लगभग तैयार हो गया है। ये सूज है हमारे, ये मैट है। अभी साथ में हम गद्दे भी लाए हैं, वो आपको दिखाएंगे इसके बाद। और हमारे साथ में हैं जीवन चचा और आदरणीय श्री गजेंद्र मेहता जी, स्पेशली बुलाया गया है इनको अल्मोड़ा से। ये देख सकते हैं, हमें तो 2 टेंट हैं क्योंकि हम 7 लोग हैं। उम्मीद है कि 4 एक में और 3 एक में ऐसे शिफ्ट होंगे। एक बार मैं यहाँ से भी दिखाना चाहता हूँ आपको। ये 2 टेंट हैं हमारे। आज निवास रात्रि में यहीं पे होगा। सुबह संभवतः 4 बजे हम लोग यहाँ से गौरीकुंड चले जाएंगे और फिर वहाँ से पैदल यात्रा केदारनाथ धाम जी की 2024 की यह यात्रा होगी हमारी। ये देखिए, हमारे साथ अन्य यात्रीगण भी हैं जिन्होंने अपने टेंट लगाए हैं।